गियर असेंबली को चेंज किया था बट वो चला नहीं था, वो गियर असेंबली 10-22 का कंफर्टेबल नहीं था, तो मैंने असेंबली चेंज किया। जो नॉइज़ आ रहा था अब लगा के हम देखते हैं। उसके साथ साथ ये रोलर जो प्रेशर रोलर का जो गियर होता है ये डिफरेंट था, टूट गया था, तो फेविक्विक लगा के किसी ने चिपकाया था इसको। ठीक है, अब हम इसको लगाते हैं प्रॉपर तरीके से और इसकी स्प्रिंग भी लगाएंगे। ठीक है, ऐसे लगा देंगे और ये जब लगाने के बाद जो हमारा है प्रॉपर मूवमेंट करना चाहिए, गियर में ग्रिप में आना चाहिए। ओके, आएगा तभी ये हमारा घूमेगा रोल। ठीक है, तो चलिए स्प्रिंग लगाते हैं और उसके ऊपर रखते हैं इसका ये वाला पार्ट। ठीक है, अब इस हिस्से को हम लगा के क्या करेंगे, चेक करेंगे। ठीक है, ये आवाज़ आ रहा है नहीं आ रहा है। प्रिंटर कौन करना, देखिए कोई आवाज़ नहीं आया। गियर चेंज करते प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो वो अगर आपने ये वाले गियर चेंज कर दिया इस टाइप से, तो आप जो प्रेशर रोलर की जो गियर होती है उससे ज़रूर चेंज करें, तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताइए। देखिए दोबारा कवर ओपन करके बंद चालू करते हैं तो ये इंजन क्या होगा, मूवमेंट करके कोई आवाज़ नहीं आया। तो वीडियो कैसा लगा, हमने सोचा कि पूरा प्रॉपर सोल्यूशन मिलना चाहिए हर किसी को। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए।